Assalamualaikum दोस्तों, वेलकम टू द सलमान अकेडमी एंड वी आर ट्राइंग टू मेक एजुकेशन ईजियर। दोस्तों आज हम सैमुअल टेलर कॉलरिज या एसटी कॉलरिज की एक बहुत ही फेमस ओड जिसका नाम डिजेक्शन एंड ओड है, उसको डिस्कस करेंगे। दोस्तों डिजेक्शन एंड ओड ये जो लिखी थी ये एसटी कॉलरिज ने लिखी थी। इसके जन्म की बात करें तो ये एक लिरिकल पोयम ओड थी। साथ ही साथ दोस्तों इसकी थीम की बात करें द लॉस ऑफ ऑल पेशेंट डेट इज एक्सपीरियंस व्हेन द स्पीकर इज कीप्ड फ्रॉम द वुमन डेट ही लव्स। तो एक हारे हुए आशिक के ऊपर इसकी थीम डिपेंड करती है दोस्तों। साथ ही साथ ये जो रिटर्न की गई थी वो 1802 में रिटर्न की गई थी और ये जो पब्लिश की गई थी वो 1802 के अंदर द मॉर्निंग पोस्ट लंदन न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश की गई थी। साथ ही साथ दोस्तों इस पोएम का जो ओरिजिनल टाइटल रखा गया था वो था लेटर टू सारा हिडसन। इसकी एज की बात करें दोस्तों तो ये रोमांटिक एज से बिलोंग करती है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताता चलूं कि ये पोएम जो है वो 340 लाइंस के ऊपर डिपेंड करती है जिसके अंदर 8 स्टैंजाज हैं। साथ ही साथ दोस्तों एक इम्पोर्टेंट चीज आपको बताता चलूं कि ये 4 अक्टूबर 1802 को जो पब्लिश की गई थी, ये पब्लिश करने की वजह ये थी कि ये विलियम वर्ड्सवर्थ की वेडिंग डेट थी जो उन्होंने शादी की थी मैरी हटचिसन से। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दूं कि मैरी हटचिसन की छोटी बहन जो थी सारा हटचिसन एसटी कॉलरिज इनसे वन साइडेड लव करते थे, जबकि ये इनसे लव नहीं करती थी क्योंकि एसटी कॉलरिज जो है वो ऑलरेडी शादीशुदा थे। साथ ही साथ दोस्तों ये 340 लाइंस की जो पोयम लिखी गई थी ये सारा हिडसन को ये जो है लेटर वर्ड्स के अंदर लिखी गई थी। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताता चलूंगा डिजेक्शन का जो मतलब होता है इसका मतलब बनता है उदासी और ओड का जो मतलब होता है वो होता है गजल। तो दोस्तों इसका डिजेक्शन एंड ओड का मतलब जो बनता है वो बनता है उदासी भरी गजल। Late, late yestreen I saw the new moon, with the old moon in her arms, and I fear, my master dear, we shall have a deadly storm. Ballad of Sir Patrick Spence. कल रात तक और बहुत देर तक मैं नए चांद को देखता रहा और मैंने देखा कि पुराना चांद नए चांद की गोद में या बाहों में है और मैं डरता रहा और मैं डरा माय मास्टर और मुझे लगता है कि हमें एक भयानक तूफान का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों ये लाइन जो है ये एक बैलेड है जो कि सर पैट्रिक स्पेंस की है, इन्होंने लिखी थी और एसटी कॉलरिज ने इसी को कंटिन्यू करते हुए अपने डिजेक्शन एंड ओड को भी यहीं से स्टार्ट करते हैं। वो इसी वजह से ये रेफरेंस के तौर पे इन्होंने ये 4 लाइनें यूज की हैं। Well, if the bard was weather-wise, who made the grand old ballad of Sir Patrick Spence, this night, so tranquil now, will not go hence, unroused by winds, that ply a busier trade, than those which mold yon cloud in lazy flakes, or the dull sobbing draught, that moans and rakes, upon the strings of this Aeolian lute, which better far were mute, for lo, the new moon winter bright, and overspread with phantom light, with swimming phantom light दोस्तों इसको ट्रांसलेशन स्टैंजा 1 की कुछ इस तरह से बनती है कि एसटी कॉलरिज कहते हैं कि एक शायर है जो कि मौसम के बारे में बहुत अच्छा जानता है और उनका नाम जो है वो है सर पैट्रिक स्पेंस। इन्होंने ही ये पुरानी बैलेड लिखी है। साथ ही साथ ये कहते हैं कि ये रात बहुत ही शांत और मसरूफियात से खाली थी। जो हल्की हल्की शांत हवा चल रही थी वो बादलों को भी रीशेप कर रही थी। शायद हो सकता है ये हवा तेज हो जाए और हवा में सिसकियों वाली आवाजें आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई रो रहा हो और कोई इलियन ल्यूट बजा रहा हो। यहाँ पे जो इलियन ल्यूट है इसका मतलब है दोस्तों ये कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो बजा रहा है। मगर देखो फॉलो, मगर देखो वो नया चांद सर्दियों की बर्फ की तरह सफेद है जो कि अपने हर तरफ खौफनाक लाइट बिखेर रहा है, मगर वो लाइन गोल और धागे जितनी पतली है। I see the old moon in her lap, foretelling the coming on of rain and squally blast, and oh, that even now the gusts were swelling, and the slant night shower driving loud and fast, those sounds which oft have raised me, whilst they awed, and sent my soul abroad, might now perhaps their wonted impulse give, might startle this dull pain, and make it move and live.
पुराना चांद नए चांद की गोद में बैठा हुआ है, जो कि एक साइन दे रहा है कि बहुत तेज तूफान या धमाका जैसा होने वाला है, और वो उम्मीद करते हैं कि ये तूफान बहुत ज्यादा बड़ा होगा और रात भर बारिश बहुत तेज धुआंधार बरसेगी, क्योंकि ऐसे तूफान की आवाजें ही मुझे मेरी कुर्सी से उठा सकते हैं, मतलब कि मुझ में जान डाल सकते हैं और फिर मेरी रूह घूमने निकल जाएगी। और ऐसे तूफान की आवाजें ही मुझे जगा सकती हैं। ऐसी आवाजें ही मेरे अंदर एक नई रूह भर सकती हैं। हो सकता है यही मुझे नई ताकत भी दें, और जो मुझ में एक बेहिसी यानी कि नमनेस आ गई है, हो सकता है यही तूफान मेरे इस सुस्त दौर को तोड़ दे, जो मेरे अंदर नमनेस आ गई है उसको तोड़ दे और मेरे अंदर एक नई जान डाल दे, ताकि मैं उठ सकूं, चल सकूं और जी सकूं। A grief without a pang, void, dark, and drear, a stifled, drowsy, unimpassioned grief, which finds no natural outlet, no relief, in word, or sigh, or tear, O lady. In this wan and heartless mood, to other thoughts by yonder throstle wooed, all this long eve, so balmy and serene, have I been gazing on the western sky. एक ऐसा गम जिसमें दर्द है, अंधेरा है और जो अंदर से बिल्कुल खाली है, जिसमें उदासी है, माय डियर यानी कि मेरा प्यारा। और ये एक ऐसा गम है जिसमें मैं इतना मुतमईन हूँ कि इसमें गुनूदगी भी है, और जिसकी वजह से मैं बेहिस बन चुका हूँ, और ना तो इसमें कोई दिलचस्पी है। ये जो गम है मेरे अंदर, ये बाहर भी नहीं आता और मुझे इससे छुटकारा भी हासिल नहीं होता है। और तो और ये गम ना तो अल्फाजों से कम होता है, ना आहें भरने से कम होता है, ना ही आंसुओं से कम होता है। ए औरत यानी कि ओ लेडी, ए औरत, मेरा दिल अब तकलीफ में है और इसमें जज्बात नहीं रहे, पर ये परिंदा जो खुशी के गीत गा रहा है, इसका मुझ पर कोई असर नहीं हो रहा, और जो लंबी शाम गुजरी है वो बहुत शांत गुजरी है। And its peculiar tint of yellow-green, and still I gaze, and with how blank an eye, and those thin clouds above, in flakes and bars, that give away their motion to the stars, those stars, that glide behind them or between, now sparkling, now bedimmed, but always seen, yon crescent moon, as fixed as if it grew, in its own cloudless, starless lake of blue, I see them all so excellently fair, I see, not feel, how beautiful they are. और इस शाम को मैंने कुछ नहीं किया, बस मैं आसमान को ही देखता रहा, और मैंने इस शाम का एक मखसूस रंग देखा जो कि पीला और हरा होता है, और मैं अभी भी ऐसे ही अपनी आंखों से देख रहा हूँ, इन आंखों से जिसमें अब कोई रंग नहीं। और ये बादल कभी पतले होते हैं तो कभी उड़ जाते हैं और कभी सलाखें बना देते हैं। जब वो बादल अपनी शक्ल बदलते हैं तो वो सितारों को ही जगा देते हैं, और वो सितारे जो बादलों के पीछे चलते हैं, कभी बादलों के बीच में आ जाते हैं और चमकते हैं, और कभी इनकी रोशनी मध्यम हो जाती है यानी कि कम हो जाती है, मगर ये सितारे हमेशा देखे जा सकते हैं। और ये चांद तो ऐसे यहाँ पर अटक गया है जैसे कि ये यहीं पर पैदा हुआ है, और ये चांद आसमान पर ऐसा लग रहा है जैसे ना तो इसके पास सितारे हों और ना ही बादल हों, और मैं ये सब चीजें बहुत साफ साफ देख रहा हूँ, मगर मैं महसूस नहीं कर रहा हूँ वो सब कितने खूबसूरत हैं। My genial spirits fail, and what can these avail, to lift the smothering weight from off my breast? It were a vain endeavor, though I should gaze forever, on that green light that lingers in the west, I may not hope from outward forms to win, the passion and the life, whose fountains are within. मेरे अंदर की जो रूह थी वो मर चुकी है, मेरे सीने में जो इतना गम है जिससे मेरी सांसें रुकती हैं, अगर इसको उठा भी लूंगा तो भी मुझे क्या हासिल हो जाएगा, और अगर मैं ऐसे ही रहूंगा तो भी ये बिल्कुल बेकार सी कोशिश होगी। और आसमान पर जो हरी लाइट आई है, मुझे इसको देखना चाहिए, मगर मुझे अब बाहर की चीजों से और इस कुदरत से कोई भी उम्मीद नहीं है।
ना ही मेरे अंदर की मरी हुई रूह को जगह मिल सकती है। O lady, we receive but what we give, and in our life alone does nature live. Ours is her wedding garment, ours her shroud, and would we aught behold of higher worth than that inanimate cold world allowed to the poor loveless ever anxious crowd? Ah! From the soul itself must issue forth a light, a glory, a fair luminous cloud, enveloping the earth, and from the soul itself must there be sent a sweet and potent voice of its own birth, of all sweet sounds the life and element. ए लेडी, हमें वही मिलता है जो हम होते हैं, और हमारी जिंदगी में सिर्फ फितरत रहती है। किसी की शादी का लिबास होता है तो किसी का कफन होता है, और जो हमें हासिल होता है इसकी कदर कभी नहीं करते, हमेशा इससे ज्यादा की ही तलब करते हैं। इस बेजान सर्द दुनिया में वो बेचारे बेमोहब्बत लोग हमेशा बेचैन होते हैं इस दुनिया के हजूम में। आह, रूह का जिस्म से निकलना, एक रोशनी, एक अजमत, एक बेगैब चमकदार बादल जमीन को घेरता है और रूह को जमीन से वहां पर भेजा जाता है। एक मीठी और ताकतवर आवाज अपनी पैदाइश से तमाम मीठी आवाजों में जिंदगी की ज्यादा अहमियत रखती है। O pure of heart, thou needst not ask of me what this strong music in the soul may be, what and wherein it doth exist, this light, this glory, this fair luminous mist, this beautiful and beauty-making power, joy, virtuous lady. Joy that ne'er was given, save to the pure, and in their purest hour, life, and life's effluence, cloud at once and shower, joy, lady. Is the spirit and the power, which wedding nature to us gives in dower, a new earth and new heaven. Undreamt of by the sensual and the proud, joy is the sweet voice, joy the luminous cloud. ए पाक दिल, तुम्हें मुझसे पूछने की जरूरत नहीं है, रूह के अंदर ये मजबूत मौसीकी क्या हो सकती है, या फिर इसमें रूह मौजूद है। ये रोशनी, ये अजमत और ये बेगैब नूरानी धुंध और वो खूबसूरत से भी खूबसूरती बनाने वाली ताकत। We in ourselves rejoice, and thence flows all that charms or ear or sight, all melodies the echoes of that voice, all colors a suffusion from that light. ओ खुशी भरी नेक खातून, और वो खुशी जो कभी नहीं दी गई, तुम्हें अपने खालिसपन को महसूस करना चाहिए और जिंदगी की इस पाक तरीन घड़ी में जिंदगी गुजारना चाहिए, एकदम बादल और बारिश की तरह। ओ खुशियों भरी लेडी, शादी हमें कुदरत की मोहर में रूह और ताकत दोनों देती है। एक नई जमीन और एक नई जन्नत जिसमें ख्वाहिशात भरे और आरजू से भरे मेरे मगरूर से बेख्वाब, वो खुशी भरी मीठी आवाज, वो चमकदार से बादल, और इस सब में हम अपने आप में खुश हैं। और ये शाम दिलकश सी खूबसूरती से भरी हुई बहती हुई नजर आती है, और कानों में इसकी धुनों की आवाजें कौन सी जाती हैं, और ये तमाम रंग इस रोशनी के साथ आपस में मिल जाते हैं। There was a time when, though my path was rough, this joy within me dallied with distress, and all misfortunes were but as the stuff, whence fancy made me dreams of happiness, for hope grew round me, like the twining vine, and fruits, and foliage, not my own, seemed mine, but now afflictions bow me down to earth, nor care I that they rob me of my mirth. एक वक्त था जब मेरा रास्ता सुकून से भरा नहीं था, और फिर मेरे अंदर की खुशी मेरे गम से भर गई, और तमाम बदकिस्मतें सिर्फ मेरे साथ जुड़ गई। कहाँ है इस फैंसी, यानी कि मेरी गर्लफ्रेंड, जिसने मुझे खुशी के ख्वाब दिखाए थे, क्योंकि वो उम्मीद मेरे आसपास फैल गई थी जैसे किसी चिड़वा बेल की तरह, और ये फल, ये पत्ते, ये सब मुझे अपने नहीं बल्कि मेरे ही लगते थे। लेकिन अब मुसीबतें मुझे जमीन पर झुका देती हैं। हाँ, मुझे परवाह नहीं कि वो मुझसे मेरी ख्वाहिश छीन लेते हैं। But oh, each visitation suspends what nature gave me at my birth, my shaping spirit of imagination, for not to think of what I needs must feel, but to be still and patient, all I can, and haply by abstruse research to steal, from my own nature all the natural man, this was my sole resource, my only plan, till that which suits a part infects the whole, and now is almost grown the habit of my soul.
लेकिन ओ हर दौर में मेरी पैदाइश से कुदरत ने मुझे जो कुछ दिया है अब इसे बंद कर दो और मेरी रूह को एक नई शक्ल दे दो। मुझे अब जिस चीज की जरूरत होती है मैं इसके बारे में सोचता भी नहीं हूँ, और तो और मैं अब खामोश रहकर सब्र करने के लिए सब कुछ कर सकता हूँ। और अब मैं अपनी जिंदगी में खुशियों को चोरी करने के लिए कठिन तहकीक करता हूँ। मैं अपनी जिंदगी में एक आदमी की फितरत से ऊपर जा चुका हूँ। वो इंसान मेरा वाहिद जरिया था, वो मेरा वाहिद मंसूबा भी था। जब तक वो मेरी जिंदगी में सिर्फ एक हिस्सा था तब तक तो मैं ठीक था, लेकिन अब इसने मुझे पूरा मुतासिर कर दिया है और अब मेरी रूह को भी इसकी आदत तकरीबन बढ़ गई है। Hence, viper thoughts that coil around my mind, reality's dark dream, I turn from you and listen to the wind which long has raved unnoticed. What a scream of agony by torture lengthened out, that lute sent forth. Thou wind, that ravest without. लिहाजा सांप की तरह इसके ख्यालात ने मेरे दिमाग में कुंडली मारकर बैठे हैं। ए हकीकी तारीखी भरे ख्वाब, मैं तुझसे अब मुंह मोड़ता हूँ और हवा को सुनता हूँ जिस पर एक लंबे अरसे तक किसी का ध्यान नहीं गया। कैसी चीख है और बड़ी अजियत की आवाज है जिसने मेरी अजियत को मजीद लंबा कर दिया है। आगे से इस ल्यूट की आवाज सुनो जिसने हवा को बेताब कर दिया है। Bare crag, or mountain tarn, or blasted tree, or pine grove whither woodman never clomb, or lonely house, long held the witch's home, methinks were fitter instruments for thee, mad lutanist. Who in this month of showers, of dark brown gardens, and of peeping flowers, makes devil's yule with worse than wintry song. एक नंगा टीला या एक ऊंची पहाड़ी या फटा हुआ दरख्त या दीवारों के बाग जहां लकड़ी वाला कभी नहीं जाता, या तन्हा चुड़ैलों का घर एक लंबे अरसे से खाली रखा हो। सोचो ये सब आपके लिए कितना खौफनाक होगा। और वो पागल मजनू सा लड़का जो इस बारिश के महीने में गहरे बागात और झांकते फूलों से इस बदतर सर्दी में म्यूजिक सुन रहा है। The blossoms, buds, and timorous leaves among, thou actor, perfect in all tragic sounds, thou mighty poet, e'en to frenzy bold, what tell'st thou now about? 'Tis of the rushing of an host in rout, with groans of trampled men, with smarting wounds. At once they groan with pain, and shudder with the cold, but hush. There is a pause of deepest silence, and all that noise, as of a rushing crowd, with groans and tremulous shudderings all is over. It tells another tale, with sounds less deep and loud. फूल, कलियां और पत्तों के दरमियान तुम किसी अदाकार की तरह इन सब की आवाजों में शामिल हो। एक गालिब शायर, अब क्या आप इस मेजबान के वाक़ये के बारे में बताएंगे? आहों के साथ रोता हुआ वो बच्चा, जख्मी आदमियों के दरमियान जो दर्द से कर्रा रहे हैं और सर्दी से कांप रहे हैं, लेकिन चुप। एक गहरी खामोशी का वाकया है और वो सारा शोर एक दौड़ते हुए हजूम की तरह आहों और लरसते होठों के साथ सब खत्म हो जाता है। एक और कहानी सुनाता है जिसमें आवाज कम गहरी और बुलंद होती है। A tale of less affright, and tempered with delight, as Otway's self had framed the tender lay, 'tis of a little child, upon a lonesome wild, nor far from home, but she hath lost her way, and now moans low in bitter grief and fear, and now screams loud, and hopes to make her mother hear. खौफ से भरी और खुश मिजाजी के साथ, जैसे कि इसने खुद इस कहानी को तैयार किया हो। एक तन्हा जंगल है और अपने घर से बहुत दूर है, लेकिन वो अपना रास्ता खो चुका है। लेकिन अब अपने गम में और खौफ में वो बच्चा आहें भरता है और अब ऊंची ऊंची आवाज में चीखता है और उम्मीद करता है कि इसकी आवाजें या इसकी चीखें इसकी अपनी माँ तक पहुँचे। A tale of less affright, and tempered with delight, as Otway's self had framed the tender lay, 'tis of a little child, upon a lonesome wild, nor far from home, but she hath lost her way, and now moans low in bitter grief and fear, and now screams loud, and hopes to make her mother hear. A tale of less affright, and tempered with delight, as Otway's self had framed the tender lay, 'tis of a little child, upon a lonesome wild, nor far from home, but she hath lost her way, and now moans low in bitter grief and fear, and now screams loud,
and hopes to make her mother hear. आधी रात है लेकिन इन छोटे ख्यालात की वजह से मुझे नींद नहीं आती है। शादिर और नादिर ही मेरे दोस्त नींद वाली रात गुजरी हो। तुम कहते हो इससे मिलो, एक पुरसुकून नींद शिफा के साथ तुम्हें भी मिल जाएगी और हो सकता है कि वो गम तूफान की तरह तुम्हारी पहाड़ी से छट जाए। लेकिन मैं तो इन सितारों को देखता हूँ जो इसके घर पर भी चमकते हैं। लेकिन मैं तो इन सितारों को देखता हूँ जो इसके घर पर भी चमकते हैं। खामोश इस जमीन को सोया हुआ देखता हूँ, हल्के दिलों के साथ उड़ते बादलों को देखता हूँ जिससे आंखों में खुशी आती है और इस तरह मेरी रूह को ये सब बुलंद करते हैं और खुशी की इस आवाज से जोड़ते हैं। इसलिए हर चीज जिंदा रहेगी, दिल से दिल तक भी, मेरी रूह भी और इसकी अपनी रूह भी। ए सादा रूह, हिदायत याफ्ता मोहतरमा, मेरी जिंदगी के सबसे मुखलिस दोस्त, इन सब चीजों की तरह तुम भी हमेशा हमेशा खुश रहो। साथ ही साथ दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये पोएम समझ आई होगी और इस तरह की ट्रांसलेशन भी पसंद आई होगी और आपने इस तरह की ट्रांसलेशन को एंजॉय किया होगा। साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि द सलमान अकेडमी वी आर ट्राइंग टू मेक एजुकेशन इजियर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करते हैं ताकि मजीद आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको इजिली मिल सके। थैंक यू।